फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन आराम से मिल सके। और हमारे वीडियो को लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें ताकि और लोग भी इसको बेनिफिट उठा सकें। थैंक यू। हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है सुकेम 1500 VA इन्वर्टर जो कि 24 वोल्ट से ऑपरेट होता है, यानी कि इसके लिए हमें 2 बैटरी की ज़रूरत पड़ती है। तो आइए देखते हैं कि इसमें क्या फॉल्ट है और इसे किस तरीके से रिपेयर किया जाए। चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आप